तो हाय गाइस, आज हम सीमेंट मिक्सचर मशीन में कपड़े धोने वाले हैं। तो इस वीडियो का क्रेडिट सब क्रेजी XYZ चैनल वालों को जाता है। तो देख सकते हो अभी पानी और डिटर्जेंट पाउडर को मिला दिया गया है और इसमें हम कपड़े डालेंगे। ये कपड़े जब तक धो के निकलते हैं तब तक आपको एक काम करना है, जो कि चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा दे। तो गाइस देख सकते हो हमें मशीन में से कपड़े निकाले गए और कुछ ऐसी हालत है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।